नमस्कार साथियों, मैं धर्मेंद्र कुमार आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट। वो है क्या है? वो है दोस्तों हमारा कफ वेल, यानी कि कफ सिरप। अब आप बोलेंगे इसमें क्या बड़ी बात है? दोस्तों, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मार्केट में बहुत सारे कफ सिरप हैं, आप लोगों ने भी यूज किए होंगे, पर दोस्तों ये जो कफ सिरप है ये नॉर्मल कफ सिरप नहीं है। इस कफ सिरप में और मार्केट के कफ सिरप में जमीन आसमान का अंतर है। मैं इस कफ सिरप की कुछ दोस्तों मैं आपको इसकी खूबी बताऊंगा। ये जो दोस्तों हमारा कफ सिरप है ये दोस्तों अल्कोहल फ्री है, इसमें कोई अल्कोहल नहीं है, शुगर फ्री है, और दोस्तों इसमें किसी भी तरीके का कोई ऐसी चीज़ एडिक्शन चीज़ें नहीं मिलाई गई हैं। और दोस्तों ये जो कफ सिरप है प्योर हनी बेस्ड आयुर्वेदिक कफ सिरप है। इस कफ सिरप के दोस्तों बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट है, क्योंकि अक्सर आपने देखा है दोस्तों जो कफ सिरप का बेस होता है वो शुगर और अल्कोहल होता है, बट ये जो दोस्तों कफ सिरप है शुगर फ्री है, अल्कोहल फ्री है, एडिक्शन फ्री है और प्योर हनी बेस्ड आयुर्वेदिक कफ सिरप है। और मैं आपको बिल्कुल फैक्ट बात बता रहा हूँ कि आप इस कफ सिरप को यदि आप यूज करते हैं, जो भी व्यक्ति इस कफ सिरप को जिसको खांसी आती हो, इस कफ सिरप को दिन में 3 बार ले गुनगुने पानी से। जैसे ही दोस्तों चौथी बार लेगा उसको जो तो उसके बाद खांसी नहीं आएगी। ये मैंने अभी तक का इसका रिजल्ट लिया हुआ है दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है। दोस्तों ये जो कफ सिरप है बहुत सस्ता पड़ता है, तो अगर आप इस कफ सिरप को आप मंगाना चाहते हैं, इसको यूज करना चाहते हैं, तो दोस्तों हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों आप ये इस कफ सिरप को आप जो तो ऑर्डर कर सकते हैं। तो मैं तो यही चाहूँगा कि दोस्तों आप हमारे हर एक प्रोडक्ट को दोस्तों कम से कम एक सैंपल के रूप में दोस्तों आप 2 सैंपल के रूप में मंगाकर उसको यूज करें, रिजल्ट लें। आफ्टर दैट दोस्तों आप हमारे साथ 100% फोकस करके इस बिजनेस की शुरुआत करें। इसको दोस्तों दिल से प्रमोट करते हैं। हम सब लोग आपका सपोर्ट करेंगे, आपको ट्रेनिंग देंगे, आपकी टीम को सिखाएंगे और दोस्तों एक बड़ा बिजनेस करेंगे, बहुत बड़ा नेटवर्क बिल्ड करके, बड़ा संगठन खड़ा करके दोस्तों हम सब अपने सपनों को साकार करेंगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। तो दोस्तों थैंक यू सो मच, आप सभी लोगों ने मुझे इतना समय दिया। विश यू ऑल द बेस्ट। जय हिंद, जय भारत।